नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल ऑब्जेक्टिव सेंटर पर। इस वीडियो में हम लोग देखेंगे लेथ मशीन के सामान्य एवं विशिष्ट संक्रियाएं पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन यानी कि जनरल एंड स्पेशल ऑपरेशन ऑफ लेथ पर ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। 120 नंबर क्वेश्चन है, इन टर्निंग ऑपरेशन द फीड could be doubled in increase the metal removal rate to keep the same level of surface finish. The nose radius of the tool should be। किसी खराद संक्रिया में धातु अपनयन दर यानी कि रिमूवल रेट बढ़ाने के लिए भरण को दोगुना किया जा सकता है। पृष्ठ परिष्कार का सही स्तर बनाए रखने के लिए औजार की नासिका त्रिज्या कितना होना चाहिए? ऑप्शन है आधी, केप्ट अनचेंज, अपरिवर्तित की रखी जाती है, दोगुनी की जाए, चौगुनी की जाए, चौगुनी की जाए चौथा ऑप्शन है यानी कि मेट 4 टाइम। तो किसी खराद संक्रिया में धातु अपने अंदर बढ़ाने के लिए भरण को अगर दोगुना किया जाता है तो सतह परिष्करण पर सही स्तर बनाए रखने के लिए औजार की जो नासिका त्रिज्या होती है ये 4 गुनी करनी पड़ती है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, मेट 4 टाइम यानी कि 4 गुनी की जाए। कैसे 4 गुनी हो गया? अब यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे खराद प्रक्रिया में सतह परीक्षण को सतह की शिखर और घाटी की ऊंचाई एच के पदों में व्यक्त किया जाता है, जिसका फार्मूला है यहाँ पे एच इक्वल टू एफ स्क्वायर अपन एट आर, जहाँ पर एफ है फीड और आर है रेडियस यानी कि नोज रेडियस है। यदि सतह परीक्षण को समान रखते हुए भरण को दोगुना किया जाता है, इसका फार्मूला ये होगा कि F1 स्क्वायर बटे 8R1 इक्वल टू F2 स्क्वायर बटे 8R2 इक्वल टू 2F1 का होल स्क्वायर हो जाएगा और बटे 8R2 हो जाएगा। तो R2 का मान निकालेंगे तो ये हो जाएगा R2 इक्वल टू 4R1। अतः नस का त्रिज्या को 4 गुना करना पड़ेगा, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। अब दूसरा क्वेश्चन है, ड्यूरिंग द मशीनिंग ऑपरेशन यानी कि मशीनन संक्रिया के दौरान क्या होता है? ऑप्शन है द चिप एक्सप्रेशन स्ट्रेस यानी कि छीलने प्रतिबलों का अनुभव करती हैं, द चिप एक्सपीरियंस स्ट्रेन यानी कि छीलने विकृतियों का अनुभव करती हैं, और सी है द वैल्यू ऑफ स्ट्रेस एंड स्ट्रेन आर ऑलवेज कैलकुलेटेड फॉर द कंडीशन एट द नॉर्मल प्लेन यानी कि प्रतिबलों और विकृतियों का मान हमेशा अभिलंब तल की स्थितियों के लिए गणना की जाती है। डी है द चिप एक्सपीरियंस स्ट्रेस एंड स्ट्रेन यानी कि छीलने प्रतिबलों और विकृतियों का अनुभव करती हैं। तो मशीनिंग संक्रिया के दौरान जो छीलने प्रतिबलों और विकृतियों का अनुभव करती हैं, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। इन ड्यूरिंग द मशीनिंग ऑपरेशन द चिप एक्सपीरियंसेस स्ट्रेस एंड स्ट्रेन, तो इसका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। 122 नंबर क्वेश्चन है, द ऑपरेशन ऑफ बेवलिंग द एक्सट्रीमी एंड ऑफ ए वर्कपीस इज कॉल्ड। एक कार्यखंड के अंतिम सिरे पर बेवलिंग का ऑपरेशन क्या कहलाता है? ऑप्शन है इसेंट्रिक टर्निंग, थ्रेड कटिंग, चैम्फरिंग, नर्लिंग। तो एक कार्यखंड के अंतिम सिरे तक बेवलिंग का ऑपरेशन कहलाता है चैम्फरिंग, तो इसका सी ऑप्शन से हो जाएगा चैम्फरिंग। कार्यखंड के अंतिम सिरे तक बेवलिंग का ऑपरेशन चैम्फरिंग कहलाता है। चैम्फरिंग चूड़ी कर्तन के बाद का एक आवश्यक ऑपरेशन है। यह लेथ मशीन, मिलिंग, ड्रिलिंग मशीन की संक्रिया है जिसमें कटिंग टूल द्वारा जैब के फेस के किनारे को बड़े व्यास में बनाया जाता है। इसमें किनारों को तिरछा किया जाता है और यह क्रिया टूल द्वारा या कंपाउंड पर बंधे राइट हैंड साइड टूल को 30 से 45 डिग्री के कोण पर बांध कर की जाती है चैम्फरिंग प्रक्रिया। अब 123 नंबर क्वेश्चन है, इन ए सिंगल पॉइंट टर्निंग ऑपरेशन विथ ए सीमेंटेड कार्बाइड एंड स्टील combination having Taylor exponent 0.25, if the cutting speed is half, the tool life will be। ठोस कार्बाइड और स्टील संयोजन के साथ एकल बिंदु परिवर्तन प्रचालन जिसमें टेलर घातांक 0.25 है और गति कम करने की सीमा आधी है, तो औजार की जीवन अवधि क्या होगी? ऑप्शन है आधी, 2 गुनी, 8 गुनी, 16 गुनी। तो ये जो होगी ये होगी
16 गुनी। कैसे होगी, आइए सोल्यूशन देखते हैं। तो टेलर के औजार का जो ये होता है टू लाइफ इक्वेशन, वो होता है कि वी टी का पावर एन इक्वल टू कांस्टेंट। इसमें इस फार्मूले से हो जाएगा वी वन टी वन का पावर एन इक्वल टू वी टू टी टू का पावर एन। तो यहाँ पे जो एन का मान दिया है, ये दिया है 0.25, तो यहाँ पे 0.25 रख दिए हैं। तो यहाँ पे हो जाएगा T2/T1 का पावर 0.25 इक्वल टू 2। तो इससे निकाल लेंगे हम लोग T2 इक्वल टू 16 T1 आ जाएगा। तो इसका जो औजार जीवन अवधि होगा यह 16 गुना हो जाएगा, 16 गुना यहाँ पे हो जाएगा। 124 नंबर क्वेश्चन है, इन ए लेथ ऑपरेशन सेंटर ड्रिलिंग शुड बी डन एट। खराद मशीन में केंद्र ड्रिलिंग पर कौन सा किया जाना चाहिए? ऑप्शन है, खराद ऑपरेशन में सेंट्रल ड्रिलिंग किस पर किया जाना चाहिए? ऑप्शन है, हायर आरपीएम विथ ए हायर फीड, यानी कि एक उच्च फीड के साथ उच्च चक्कर पर मिनट। बी है, हायर आरपीएम विथ ए स्लोवर फीड, यानी कि एक धीमी फीड के साथ उच्च चक्र पर मिनट। सी है, स्लोवर आरपीएम विथ ए हायर फीड, यानी कि एक उच्च फीड के साथ धीमी चक्कर पर मिनट। और डी है, स्लोवर आरपीएम विथ ए स्लोवर फीड, यानी कि एक धीमी फीड के साथ एक धीमी चक्कर पर मिनट। तो खराद ऑपरेशन में सेंट्रल ड्रिलिंग जो की जाती है, यह की जाती है एक धीमी फीड के साथ उच्च चक्कर पर मिनट में, यानी कि हायर आरपीएम विथ ए स्लोवर फीड पर की जाती है। तो खराद संक्रिया में केंद्र ड्रिलिंग उच्च चक्कर पर मिनट तथा धीमी भरण के साथ की जाती है। इसमें कार्यखंड में प्रारंभ में छेद किया जाता है। इसमें ड्रिल को या तो चक्कर या फिर स्पिंडल के टेपरित छेद में लगाकर अनियमित आकृति के कार्यखंड पर की जाती है। 125 नंबर क्वेश्चन है, फॉर प्रोड्यूसिंग बोथ इंटरनल एंड एक्सटर्नल स्क्रू थ्रेड द मेथड यूज्ड इज। आंतरिक और बाह्य दोनों स्क्रू थ्रेडों के उत्पादन के लिए विधि का प्रयोग किया जाता है। ऑप्शन है, थ्रेड केसिंग विथ मल्टीपल रिब केसेज चेजिंग, यानी कि बहु रिब चेसर के साथ थ्रेडिक चेजिंग। और बी है, बहु थ्रेड कटर के साथ थ्रेड मिलिंग। सी है, टैप एवं थ्रेड टैपिंग। डी है, सेल्फ ओपनिंग डाई हेड से डाई थ्रेडिंग। तो आंतरिक और बाह्य दोनों स्क्रू थ्रेड के उत्पादन के लिए जो विधि प्रयोग की जाती है वह रहती है बहु थ्रेड कटर के साथ थ्रेड मिलिंग। बहु कटर थ्रेड के साथ बहु थ्रेड कटर के साथ थ्रेड मिलिंग की जाती है, यानी कि थ्रेड्स मिलिंग विथ मल्टीपल थ्रेड कटर। 126 नंबर क्वेश्चन है, व्हाट इज बर। बर क्या होता है? ऑप्शन है, बिल्डअप एज ऑन ए कटिंग टूल, यानी कि एक काटने के उपकरण पर बढ़ी हुई धार। बी है, एक कटिंग टूल, यानी कि काटने का उपकरण। बर्न टेस्ट सैंड, यानी कि जली हुई रेत। डी है, शार्प एज रिमेनिंग ऑन मेटल आफ्टर कटिंग, यानी कि स्टैंपिंग एंड मशीनिंग, यानी कि काटने, मुद्रांकन और मशीनन के बाद धातु पर रहने वाला तेज किनारा। तो बर्र होता है कि काटने, मुद्रांकन और मशीनिंग के बाद धातु पर रहने वाला तेज किनारे, यानी कि शार्प एज रिमेनिंग ऑन मेटल आफ्टर कटिंग, स्टैंपिंग एंड मशीनिंग। कटिंग, स्टैंपिंग और मशीनिंग के बाद धातु पर रहने वाला तेज किनारा बर कहलाता है। फैटलिंग क्रिया के द्वारा ढले कार्यखंडों तथा पृष्ठों से प्राप्त वस्तु पर बर्रें आदि हटाई जाती हैं। हल्के तथा छोटे कार्यखंडों पर यह क्रिया सरल ग्राइंडर या फर्श स्टेड ग्राइंडर या पेडेस्टल ग्राइंडर द्वारा की जाती है, जबकि भारी तथा बड़े आकार के कार्यखंड की दिशा में पोर्टेबल ग्राइंडर द्वारा फैटलिंग क्रिया की जाती है। 127 नंबर क्वेश्चन है, स्पिनिंग ऑपरेशन इज कैरिड आउट ऑन। स्पिनिंग संक्रिया किया जाता है। ऑप्शन है, हाइड्रोलिक प्रेस द्वारा, मैकेनिकल प्रेस, लेथ, मिलिंग मशीन। तो जो स्पिनिंग ऑपरेशन होता है यह किया जाता है लेथ मशीन पर, यानी कि लेथ पर किया जाता है। तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा कि स्पिनिंग संक्रिया है जो ये लेथ पर की जाती है। स्पिनिंग है क्या? तो स्पिनिंग एक प्रक्रिया है
जिसमें तन्य धातुओं की चादरों को घूमती हुई डाई के ऊपर बलपूर्वक फैलाकर डाई के अनुरूप आकार प्रदान किया जाता है और इस प्रक्रिया द्वारा वे वस्तुएं जैसे कटोरा बनाई जाती हैं जो सरफेस ऑफ रिवोल्यूशन रखती हैं तथा सममितीय होती हैं। 128 नंबर क्वेश्चन है, इन टर्निंग ऑपरेशन द सरफेस फिनिश कैन बी इम्प्रूव्ड बाय डिक्रीजिंग। टर्निंग ऑपरेशन में सतह परिष्करण किसको कम करके सुधार किया जा सकता है? ऑप्शन है कटिंग स्पीड, फीट पर रिवोल्यूशन, रैक एंगल, नोज रेडियस। तो टर्निंग ऑपरेशन में सतह परिष्करण जिसको कम करके सुधार किया जा सकता है वो रहता है फीट पर रिवोल्यूशन, यानी कि फीट प्रति चक्कर। तो इसका बी ऑप्शन से हो जाएगा, फीट पर रिवोल्यूशन। 129 नंबर क्वेश्चन है, ए वर्क पीस इज टर्न ऑन ए लेथ एट 100 मीटर पर मिनट, कटिंग स्पीड 0.4 mm per revolution, feed rate and 1.5 mm डेप्थ ऑफ कट, व्हाट इज द रेट ऑफ मेटल रिमूवल। यानी कारखंड लेथ मशीन पर वर्क पीस की कटाई 100 मीटर पर मिनट है, कटिंग स्पीड और 0.4 mm पर रिवोल्यूशन भरण दर और 1.5 mm कट की गहराई के साथ हो रहा है। तो धातु काटने की दर क्या होगी? तो ये जो धातु काटने की दर होगी ये होगी 60,000 mm³ पर मिनट। इसका सलूशन हम लोग देख लेते हैं। इसका सलूशन यहाँ पे है कि जो भरण दिया है यस का मान ये है 0.4 mm पर रिवोल्यूशन और कटाई की जो गहराई दी है 1.5 mm है और इसलिए और जो वेलोसिटी दी है यानी कि कटिंग वेलोसिटी ये दिया है 100 मीटर पर मिनट। अब इसको हम mm में बदलेंगे तो ये हो जाएगा 1,00,000 mm पर मिनट और काटे गए छिलके की अनुप्रस्थ काट होता है ए इक्वल टू यस इंटू टी। तो इससे ये इतना आ जाएगा अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल और धातु काटने की जो दर होती है वी इक्वल टू होता है अनुप्रस्थ काट गुणे कटाई गति। तो इससे सॉल्व कर लेंगे, ये आ जाएगा 60,000 mm³ पर मिनट। तो क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही हो जाएगा। 130 नंबर क्वेश्चन है, इन केस ऑफ स्ट्रेट टर्निंग ऑपरेशन लेंथ ऑफ द वर्कपीस इज 120 mm एंड फीड रेट इज 0.25 mm पर सेकंड, हाउ लॉन्ग विल इट टेक टू कंप्लीट द टर्निंग ऑपरेशन। सीधी खरादन की एक प्रक्रिया में कार्यखंड की लंबाई 120 mm तथा फीड दर 0.25 mm पर सेकंड है। खरादन प्रक्रिया को पूरा करने में कितना समय लगेगा? तो इसके लिए जो खरादन प्रक्रिया में समय लगेगा वो लगेगा 8 मिनट का। इसका सल्यूशन हम लोग देख लेते हैं। इसमें प्रश्न अनुसार दिया है कि कारखंड की जो लंबाई दी है यल इक्वल टू 120 mm है और जो फीड रेट है यहाँ पे होता है वी एफ इक्वल टू दिया है यहाँ पे निकाल कि एफ इंटू एन इक्वल 0.25 mm पर सेकंड है और खरादन प्रक्रिया में कितना समय लगता है ये होता है इसके लिए फार्मूला टी एम इक्वल टू एल बाई एफ एन। एफ एन को बोलते हैं वी एफ, तो एल बाई वी एफ इक्वल टू 120 बटा 0.25 हो जाएगा। तो इससे 480 सेकंड आएगा, 480 में 60 से भाग देंगे तो ये मिनट में आ जाएगा। एक 131 नंबर क्वेश्चन है, द चैम्फरिंग इज एन इसेंशियल ऑपरेशन आफ्टर। चैम्फरिंग किसके बाद का एक आवश्यक ऑपरेशन है? तो अभी हम आपको पहले ही बताएंगे कि जो चैम्फरिंग की जाती है थ्रेड कटिंग के बाद की जाती है। तो आपके सामने ऑप्शन है कि चैम्फरिंग इज एन इसेंशियल ऑपरेशन आफ्टर। चैम्फरिंग किसके बाद का एक आवश्यक ऑपरेशन है? ऑप्शन है नर्लिंग, बोरिंग, रफ टर्निंग, थ्रेड कटिंग। तो चैम्फरिंग जो की जाती है ये थ्रेड कटिंग के बाद की जाती है। तो इसका डी ऑप्शन से हो जाएगा थ्रेड कटिंग। चैम्फरिंग चूड़ी कर्तन यानी कि थ्रेड कटिंग के बाद का एक आवश्यक ऑपरेशन है। यह लेथ मशीन की एक प्रक्रिया है जिसमें कटिंग टूल द्वारा जैब के फेस के किनारे को छोटे व्यास में बनाया जाता है। इसमें किनारे को तिरछा किया जाता है। यह क्रिया टूल द्वारा या कंपाउंड पर बंधे राइट हैंड साइड टूल को 30 से 45 डिग्री के कोण पर बांधकर की जाती है। 132 नंबर क्वेश्चन है कि नर्लिंग इज एन ऑपरेशन। नर्लिंग एक संक्रिया है। ऑप्शन है ऑफ कटिंग स्मूथ कॉलर्स यानी कि चिकनी कॉलरों की कटिंग की,
ऑफ अंडर कटिंग यानी कि अंडर कटिंग की। सी है डन विदाउट यूज ऑफ कूलेंट यानी कूलेंट के प्रयोग के बिना किया जाता है। और डी है द जनरली रफ रफिंग द सरफेस फॉर हैंड ग्रिप यानी साधारणतः हाथ के पकड़ने के लिए रुक्ष सतह है। तो जो नर्लिंग ऑपरेशन है ये है एक साधारण हाथ से पकड़ने के लिए रुक्ष सतह होती है, यानी कि ऑफ जनरलिंग रफिंग द सरफेस फॉर हैंड ग्रिप, साधारणतः हाथ के पकड़ने के लिए सतह रुक्ष किया जाता है नर्लिंग के लिए। 133 नंबर क्वेश्चन है व्हाट टाइप ऑफ ऑपरेशन शुड बी डन फॉर अकोमोडेटिंग सॉकेट हेड स्क्रू। सॉकेट हेड स्क्रू को समायोजित करने के लिए किस प्रकार का ऑपरेशन किया जाना चाहिए। ऑप्शन है काउंटर सिंकिंग, चैम्फरिंग, काउंटर बोरिंग, स्पॉट फेसिंग। तो सॉकेट हेड स्क्रू को समायोजित करने के लिए काउंटर बोरिंग ऑपरेशन करना चाहिए, यानी कि काउंट इसका सी ऑप्शन से हो जाएगा काउंटर बोरिंग। काउंटर बोरिंग क्रिया के द्वारा ड्रिल किए गए छिद्र को बड़ा करने के लिए किया जाता है, जिससे उसमें बोल्ट, स्क्रू या रिवेट के शीर्ष समा सकें। इसके लिए काउंटर बोरिंग टूल का प्रयोग किया जाता है। काउंटर बोरिंग टूल मुख्यतः तीन प्रकार के होते हैं। सॉरी, जो काउंटर बोरिंग टूल होते हैं उसके तीन भाग होते हैं। पहला होता है सैंक, फिर होता है कटर, फिर तीसरा होता है पायलट। ये औजार मिश्र धातु इस्पात, उच्च चाल इस्पात या कार्बन औजार इस्पात के बनाए जाते हैं। 134 नंबर क्वेश्चन है फॉर टर्निंग इंटरनल टेपर द सुटेबल मेथड इज। आंतरिक टेपर टर्निंग के लिए सबसे उच्चतम विधि का है। ऑप्शन है बाय ए फार्म टूल, बाय सेटिंग ओवर द टेल स्टॉक, बाय ए टेपर टर्निंग अटैचमेंट, बाय स्वीवेलिंग द कंपाउंड रेस्ट। आंतरिक टेपर टर्निंग के लिए सबसे उत्तम विधि जो रहता है वो रहता है टेपर टर्निंग अटैचमेंट के द्वारा, यानी कि बाय ए टेपर टर्निंग अटैचमेंट। आंतरिक टेपर टर्निंग के लिए टेपर टर्निंग अटैचमेंट उत्तम विधि है। आंतरिक टेपर टर्निंग की चार विधियां होती हैं, जैसे होता है फार्म टूल के द्वारा, टेल स्टॉक ऑफसेट विधि के द्वारा, टेपर टर्निंग अटैचमेंट के द्वारा, कंपाउंड रेस्ट को घुमाकर। लेकिन इनमें से जो सबसे उच्चतम विधि होती है ये रहती है टेपर टर्निंग अटैचमेंट। 135 नंबर क्वेश्चन है द प्रोसेस ऑफ एम्बोसिंग ए डायमंड शेप्ड पैटर्न ऑन द सरफेस ऑफ ए वर्कपीस इज नोन एज। एक कार्यखंड की सतह पर हीरे के आकृति वाले पैटर्न को बनाने या उतारने की प्रक्रिया को कहा जाता है। ऑप्शन है नर्लिंग, चैम्फरिंग, रीमिंग, पॉलिशिंग। तो एक कारखंड की सतह पर हीरे के आकृति वाले पैटर्न को बनाने या उतारने की प्रक्रिया को हम लोग बोलते हैं नर्लिंग। इसका ये ऑप्शन से हो जाएगा नर्लिंग। नर्लिंग किसी सतह पर हाथ द्वारा अच्छी पकड़ प्राप्त करने के लिए नर्लिंग की क्रिया की जाती है, जिससे पकड़कर घुमाने आदि से कार्यखंड ना फिसल सके, जैसे स्क्रू नट पर तथा लीवर आदि की दस्ती जाप पर सामान्यतः होते हैं। इसे नर्लिंग निम्न प्रकार से की जाती है, जैसे डायमंड नर्लिंग, सीधी नर्लिंग और क्रॉस नर्लिंग, ये सब नर्लिंग के प्रकार होते हैं। 136 नंबर क्वेश्चन है व्हाट इज बर। बर क्या होता है। ये क्वेश्चन पहले भी हो चुका है। तो बर क्या होता है आपको बताना है। ऑप्शन है बुल्ट अप एज ऑन ए कटिंग टूल, ए कटिंग टूल बर्नट स्टैंड, शेयर पेज रिमेनिंग ऑफ मेटल आफ्टर कटिंग, स्टैंपिंग एंड मशीनिंग। तो इसका डी ऑप्शन सही होगा, पहले ही बता चुके हैं, आज भी चुका है ये क्वेश्चन, कि काटने, मुद्रांकन और मशीनिंग के बाद धौत पर रहने वाले तेज किनारा बर कहलाता है। 137 नंबर क्वेश्चन है फेसिंग ऑपरेशन इज। फेसिंग प्रक्रिया क्या है। ऑप्शन है बेवलिंग द एक्सट्रीमी एंड ऑफ द वर्कपीस, यानी कारखंड के बाएं सिरे की बेवलिंग करना, रिड्यूसिंग द डायमीटर ऑफ ए वर्कपीस ओवर ए वेरी नैरो सरफेस, सी है मशीनिंग ऑफ द एंड ऑफ ए वर्कपीस टू प्रोड्यूस ए फ्लैट सरफेस स्क्वायर विथ द एक्सिस। तो फेसिंग एक प्रक्रिया है
जिसमें कार्यखंड के अक्ष के साथ उसके सिरे पर मशीनिंग करके समतल वर्गाकार सतह बनाया जाता है। तो यानी कि इसका सी ऑप्शन से हो जाएगा, मशीनिंग ऑफ एंड ऑफ ए वर्कपीस टू प्रोड्यूस ए फ्लैट सरफेस स्क्वायर विथ द एक्सिस। तो इसका यही है सी ऑप्शन कि कार्यखंड के अक्ष के साथ उसके सिरे पर मशीनिंग करके समतल वर्गाकार सतह बनाना ही फेसिंग क्रिया है। 138 नंबर क्वेश्चन है, इन ग्रूविंग ऑपरेशन इज डन, खांचन यानी कि ग्रूविंग में क्या कार्य किया जाता है? ऑप्शन है, एम्बसिंग या डायमंड शेप्ड पैटर्न ऑन द सरफेस ऑफ वर्कपीस, किसी वर्कपीस की सतह पर हीरे के आकार के पैटर्न को चिपकाना। बी है, बेवलिंग द एक्सट्रीमी एंड ऑफ द वर्कपीस, वर्कपीस के चरम किनारे के बेवलिंग करना। सी है, रिड्यूसिंग द डायमीटर ऑफ वर्कपीस ओवर ए वेरी नैरो सरफेस, यानी किसी बहुत संकीर्ण सतह के ऊपर वर्कपीस के व्यास को कम करना। टी है, इनलार्जिंग द एंड ऑफ ए होल सिलेंड्रिकली, एक छेद के सिरे को बेलनीय रूप से बड़ा करना। तो ग्रूविंग ऑपरेशन में जो काम किया जाता है वो रहता है कि किसी बहुत संकीर्ण सतह के ऊपर वर्कपीस के व्यास को कम करना ही ग्रूविंग कहलाता है। तो इसका सी ऑप्शन सही हो जाएगा। ग्रूविंग क्या है कि कम चौड़ाई में कार्यखंड का व्यास घटाया तथा खांचा प्राप्त किया जाता है, इसे ही ग्रूविंग कहते हैं। इसका उपयोग चूड़ी के अंत में कंधे के पास किया जाता है, यानी कि शोल्डर के पास किया जाता है, जिससे अन्य क्रियाओं के लिए औजार द्वारा क्रिया में कुछ जगह छूट जाए। और यह पार्टिंग ऐप की तरह क्रिया करता है। क्रिया के अंतर्गत घूमते हुए कार्यखंड पर आवश्यक आकृति तथा साइज के औजार को क्रॉस फीड देकर ग्रूविंग ऑपरेशन की जाती है। इस क्रिया में जो कटिंग स्पीड तथा फीड का मान कम रखा जाता है। 139 नंबर क्वेश्चन है, इन विच ऑफ द फॉलोइंग ऑपरेशन ऑन लेथ विल बी स्पिंडल स्पीड बी मिनिमम, खराद पर निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया में तुर्क की चाल यानी कि स्पिंडल की चाल न्यूनतम होगी? ऑप्शन है, नर्लिंग, फाइन फिनिशिंग, टेपर टर्निंग, थ्रेड कटिंग। तो खराद पर जो स्पिंडल की गति सबसे न्यूनतम हो की रहती है वो थ्रेड कटिंग पर की जाती है। यानी कि जो अगर हम लोग थ्रेड कटिंग करना रहता है तो हम लोग जो लेथ का स्पिंडल को जो स्पीड रहता है वो हम लोग मिनिमम रखते हैं। तो इसका डी ऑप्शन से हो जाएगा, थ्रेड कटिंग। थ्रेड कटिंग के दौरान हम लोग खराद का जो स्पिंडल होता है उसकी स्पीड हम लोग कम करते हैं। 140 नंबर क्वेश्चन है, इन ए टेपर टर्निंग ऑपरेशन maximum and minimum diameter of the job are capital D and small d respectively. What is the taper angle if the job length is L? किसी सुंडाकार खरादन संक्रिया में कृत्य के अधिकतम और न्यूनतम व्यास क्रमशः कैपिटल डी और स्मॉल डी हैं, यदि कृत्य की लंबाई L है तो टेपर कोण क्या होगा? तो जो टेपर कोण का फार्मूला होता है वो रहता है कि tan इनवर्स इंटू जो रहता है tan इनवर्स ब्रैकेट में कैपिटल डी माइनस स्मॉल डी बाई 2L होता है। तो इसका ए आंसर सही है। ये देखिए, इसका जो टेपर टर्निंग का जो फार्मूला होता है ये होता है कि tan अल्फा इक्वल टू कैपिटल डी माइनस स्मॉल डी बाई 2L होता है। दोस्तों, अगर ये हमारे वीडियो आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए। 141 नंबर क्वेश्चन है, द प्रोडक्शन ऑफ ए कोनिकल सरफेस बाय ग्रेजुअल रिडक्शन इन डायमीटर इज नोन एज, व्यास में धीरे धीरे कमी द्वारा उत्पादित कौन सतह को जाना जाता है? ऑप्शन है, टेपर टर्निंग, नर्लिंग, थ्रेडिंग, बोरिंग। तो व्यास में धीरे धीरे कमी द्वारा उत्पादित कोण की सतह को हम लोग जानते हैं टेपर टर्निंग। तो इसका ये ऑप्शन सही हो जाएगा, टेपर टर्निंग। व्यास में धीरे धीरे कमी द्वारा उत्पादित कोण सतह को हम लोग टेपर टर्निंग कहते हैं। वे खंड जिनका सज लंबाई के साथ लगातार बढ़ता या घटता है टेपर कहलाते हैं। लेथ के द्वारा मशीनिंग से सामान्यतः वृत्ताकार यानी कि क्रॉस सेक्शन वाले अंग प्राप्त होते हैं। 142 नंबर क्वेश्चन है, चैम्फरिंग इज एन ऑपरेशन ऑफ विच ऑफ द फॉलोइंग,
ऑप्शन है कार्यस्थल के बिल्कुल अंतिम भाग की प्रवणता, बी है वर्कपीस की सतह पर हीरे की आकृति और विन्यासी जैसे उभरी आकृति बनाना, सी है बहुत ही सकरी सतह पर वर्कपीस की त्रिज्या को कम करना, डी है enlarging द एंड ऑफ ए होल सिलेंड्रिकली। तो निरंतर जो होता है यानी कि जो चैम्फरिंग होता है, चैम्फरिंग प्रक्रिया किसका ऑपरेशन है, तो ये ऑपरेशन है कि बेवलिंग द स्ट्रीमिंग एंड ऑफ ए वर्क प्लेस। जो चैम्फरिंग प्रोसेस होता है ये बेवलिंग ऑफ एक्सट्रीमी एंड ऑफ ए वर्क पीस होगा। दोस्तों अगर ये हमारा वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक करिए, अगर आप हमारे चैनल पर नए तो चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू।